बार बार मुझसे मेरे मन ने आग्रह से, विस्मय से, तन्मयता से पूछा है, कनु तेरा कौन है? बार बार मुझसे मेरी सखियों ने व्यंग से, कटाक्ष से, तीन संकेत से पूछा है, ये कनु तेरा कौन है री? बोलती क्यों नहीं? बार बार मुझसे मेरे गुरुजनों ने कठोरता से, अप्रसन्नता से, रोष से ये पूछा है, ये कान्हा आखिर तेरा है कौन? मैं तो आज तक नहीं बता पाई कि सचमुच तुम मेरे कौन हो। अक्सर जब तुमने माला गूंथने के लिए कटीले झाड़ू पे चढ़कर मेरे लिए श्वेत तारे करौंदे तोड़कर मेरे आंचल में डाल दिए, तो मैंने अत्यंत सहज प्रीति से गर्दन झटका मेरी छुड़ाते हुए कहा है कि कान्हा ही मेरा एकमात्र अंतरंग सखा है। अक्सर जब तुमने दावाग्नि में सुलगती डालियों, टूटते वृक्षों, हरहराते हुए लपटों और उठते धुएं के बीच निरुपाय, असहाय, बावली सी भटकती हुई मुझे साहस पूर्वक अपने दोनों हाथ में फूल की थाली से सहेज कर उठा लिया और लपटी चीर कर बाहर ले आए, तो मैंने आदर, आभार और प्रगाढ़ स्नेह से भरे भरे स्वर में कहा है, कान्हा ही मेरा रक्षक है, मेरा बंधु है, आराध्य है। अक्सर जब तुमने बंसी बजाकर मुझे बुलाया है और मैं मोहित मृग सी भागी चली आई और तुमने मुझे अपनी बाहों में कस दिया है, तो मैंने डूबते हुए कहा, कान्हा मेरा लक्ष्य है, मेरा आराध्य, मेरा गंतव्य। और जब तुमने मुझे बुरी तरह यूं छेड़ा है, तो मैंने आंखें खींचकर, शपथें खा खाकर सखी से कहा है कि कान्हा मेरा कोई नहीं है, कोई नहीं। मैं कसम खाकर कहती हूँ कि कान्हा मेरा कोई नहीं है। पर दूसरे ही क्षण जब घनघोर बादल उमड़ आए और बिजली तड़कने लगी और घनघोर वर्षा होने लगी और सारे वन पर धुंधलाकर छिप गए, तो मैंने अपने आंचल में तुम्हें दुबका लिया है और तुम्हें सहारा दे देकर बाहों में घेर गांव की सीमा तक ले आई। और सच सच बताऊं तुम्हें कनु सावरे, तो उस समय भूल ही गई हूँ कि मैं कितनी छोटी हूँ और तुम तो वही कान्हा हो जो सारे वृंदावन को जल प्रलय से बचाने की सामर्थ्य रखते हो। मुझे तो केवल यही लगा, तुम तो छोटे से शिशु हो, असहाय, वर्षा में भीग भीग कर मेरे आंचल में दुबके हुए। पर जब मैंने सखी को बताया, गांव की सीमा पे चितवन की छांव में खड़े होकर ममता से मैंने अपने बक्ष में उस छोने का ठंडा माथा दुबलाकर अपने आंचल में उसके घने घुंघरालू बाल पोंछ दिए, तो मेरे उस सहज उद्गार पर सखियों की कुटिलता से मुस्कुराने लगी कि मैं आज तक नहीं जान पाई। पर जब तुम्ही ने बंधु तेज से प्रदीप्त होकर इंद्र को ललकारा है, कालिया की खोज में विशैली यमुना को मत डाला है, तो मुझे अकस्मात लगा है मेरे अंग अंग में ज्योति सी फूट पड़ी है। तुम्हारी शक्ति तो मैं ही हूँ, तुम्हारा संभल, तुम्हारी योग माया, इस निखिल पारावार में मैं ही तो परिव्याप्त हूँ, विराट, सीमाहीन, अदम्य, दुर्दांत। किंतु दूसरे ही क्षण जब वेद लता कुछ गहराती हुई गोधूली बेला में हाम के एक ओर को चूर चूर कर धीमे से तुमने अपनी चुटकी में भर लिया और मेरी सीमांत पर बिखेर दिया, तुम्हें हतप्रभ हो गई। इस निखिल पारावार में शक्ति सी, ज्योति सी, गति सी फैली हुई मैं अकस्मात ही सिमट आई हूँ, सीमा में बंध गई हूँ। ऐसा क्यों चाहा तुमने कान्हा? पर जब मुझे चेत हुआ तो मैंने पाया कि हाय ये सीमा कैसी। मैं तो वो हूँ जिसे दिग्वधु कहते हैं, कालवधु। समय और दिशा की सीमाहीन पगडंडियों पर अनंत काल से अनंत दिशा में तुम्हारे साथ साथ चलती चली आ रही हूँ, चलती चली जाऊंगी। इस यात्रा का आदि ना तुम्हें स्मरण है ना मुझे, अंत तो इस यात्रा का है ही नहीं मेरे सहयात्री। पर तुम इतने निठुर हो और इतने आतुर कि तुमने चाहा मैं इस जन्म में, इस छोटी सी अवधि में जन जन्मांतर की समस्त यात्राएं फिर से दोहरा लूं। और इसीलिए संबंधों की इस घुमावदार पगडंडी पर क्षण क्षण पर तुम्हारे साथ मुझे इतने आकस्मिक मोड़ लेने पड़े हैं कि मैं भूल गई हूँ कि मैं कहाँ हूँ और तुम मेरे कौन हो। इस निराधार भूमि में चारों ओर से पूछे जाने वाली प्रश्नों की बौछार से घबराकर मैंने तुम्हें शब्दों के फूलपाश में बांधना चाहा। सखा, दिव्य, आराध्य, शिशु,
सहचर, बंधु, और अपने को नई नई व्याख्याएं देनी चाहिए। सखी, साधिका, बांधवी, माँ, वधु, सहचरी। और मैं बार बार नए नए रूपों में उमड़ कर तुम्हारे तट तक आई, और तुमने हर बार अथाह समुद्र की भांति मुझे धारण कर लिया, विलीन कर लिया, फिर भी आकुल बने रहे। मेरे सांवरे समुद्र, तुम आखिर मेरे हो